क्या आपने चैनल को लाइक किया है, सब्सक्राइब किया है और बेल आइकन को प्रेस किया है? नहीं किया तो प्रेस कर लीजिए डॉक्टर शर्मा संजीवनी होम्योपैथी। सब्सक्राइब कर लिया ना और लाइक कर लिए? ओके, सब्सक्राइब भी हो गया, लाइक भी हो गया, तो बेल आइकन को कौन प्रेस करेगा? कर लिए? ये हुई ना बात। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पे। मैं डॉक्टर विभूति शर्मा, संजीवनी होम्योपैथी, रायपुर छत्तीसगढ़ से। सब्सक्राइब करो, लाइक करो, बेल आइकन को प्रेस करो और उसके बाद शेयर करो। 3-4 काम है आपके। ये ऐसे थोड़ी पता चलेगा सब चीजें। सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और शेयर कर दीजिए। सबसे पहला काम शेयर, क्योंकि शेयर करोगे तो केयर करोगे। आप जितने प्यार से वीडियो देख रहे हैं, जितने सम्मान से मुझे सम्मान दे रहे हैं, अपने लोगों तक इन वीडियो को पहुंचा रहे हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जितना प्यार हमारे वीडियोस को मिल रहा है, जितना सपोर्ट हमारे वीडियोस को मिल रहा है, जितना सपोर्ट हमारे चैनल को मिल रहा है, जितने सब्सक्राइबर्स हमारे स्पीड से बढ़ रहे हैं, उसके लिए भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कुछ समय पहले हम 5000 थे, आप 6000 हो रहे हैं, होने वाले हैं। ये बहुत अच्छी बात है। बहुत स्पीड से हम ग्रोथ कर रहे हैं और जिस स्पीड से हम लोग ग्रो कर रहे हैं वो बहुत बहुत जल्दी ही हम लोग 4-5 लाख पहुंच जाएंगे। एक साल में हम 4-5 लाख के लोग हो जाएंगे एक साथ ग्रुप में। ये बहुत अच्छी बात है। चलिए, आज एक वीडियो शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मेरी आदत है, मैं शॉर्ट नोट शेयर करता हूँ। मुझे ज्यादा बहुत सारा डिटेल बताने की आदत नहीं है, क्योंकि डिटेल में बताता हूँ मेरी लाइव क्लिनिक में। और लाइव क्लिनिक होती है रोज शाम को 4:30 बजे के बाद 6 बजे तक। कभी कभी 5:30 बजे होता है, कभी कभी मैं आधे घंटे में बोलता हूँ, डिपेंड करता है कितने लोग हैं। पर मैं लाइव क्लिनिक में जब रहता हूं तो आप मुझसे डिटेल में बात कर सकते हैं। लाइव क्लिनिक में आप बात कर सकते हैं अपनी बीमारी के बारे में। आप मुझे मेल कर सकते हैं dr.vibhuti.sharma@gmail.com पर, dr.vibhuti.sharma@gmail.com पर मेरी मेल आईडी पे जाके आप मुझे मेल कर दीजिए, अपनी रिपोर्ट्स मेल दीजिए। मैं आपको लाइव बताऊंगा आपकी रिपोर्ट में क्या लिखा हुआ है, आपको कौन सा ट्रीटमेंट करना है, जो रोज शाम को 4:30 बजे होता है, इवन संडे को भी। चलिए, आज का टॉपिक है वो है एलर्जी। एलर्जी कौन सी? सर्दी वाली एलर्जी। सर्दी वाली एलर्जी मतलब आंख से पानी आना, नाक से पानी आना, छींक आना, साइनस की प्रॉब्लम, नेजल एरिया में आने वाला इंफेक्शन, राइनाइटिस, साइनसाइटिस और आंखों में होने वाली खुजली, जलन, इस तरह के जो सिम्टम्स आते हैं, मतलब एलर्जिक राइनाइटिस और एलर्जिक साइनसाइटिस, दोनों में यदि कुछ करना हो, कोई तकलीफ हो रही है, दवाई लेना हो तो क्या लें? पहली दवा है एलर-एड टैबलेट, पैक्सन फार्मा की जगह है। एक दवाई सुबह, एक गोली सुबह, एक गोली शाम को ले लीजिए। इतना कर लीजिए। दूसरा, यदि आंखों से पानी ज्यादा आ रहा है, नाक से कम, तो आपको दवाई लेनी है यूफ्रेसिया 30, 4 बजे सुबह शाम मुंह में रख के चूस लीजिए, या 2 ड्रॉप सुबह शाम डायरेक्ट जी में। और यदि आंखों से पानी कम आ रहा है, नेजल एरिया, नाक से पानी बहुत ज्यादा आ रहा है और छींक भी आ रही है। देखिए, होता ये कॉमनली है कि आंखों और नाक से दोनों के साथ पानी आता ही आता है, तो कॉमन बात है। लेकिन नाक से पानी ज्यादा आ रहा है, इरिटेट कर रहा है, आंख से कम आ रहा है, आपको दवाई लेनी है। नाक से पानी ज्यादा आ रहा है, सर्दी होने वाली है, आपको एलर्जिक राइनाइटिस है, आपकी तकलीफ के लिए दवाई है एलियम सीपा 30, 4 बजे सुबह शाम या 2 बूंद दिन में 2 बार। इतना कर लीजिए। बहुत ज्यादा एलर्जी बार बार होती है, हर साल होती है, सीजनल हो गई है, तो आर्सेनिक 200 की एक खुराक लीजिए, आपको आराम मिलेगा। और नाक में इरिटेशन हो रहा है, क्रस्टिंग हो रहा है, सफेद पीलापन जम रहा है, तो कैलीबाइक्रोम जो है वो 30 पोटेंसी में 4 बजे सुबह शाम एक दिन में 2 बार लीजिए, 2 बूंद, आपको बहुत अच्छा लगेगा। एलर-एड टैबलेट ना बोलें, एलर-एड टैबलेट पैक्सन कंपनी का है, पैक्सन फार्मा का। फार्मेसी का नाम मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे कुछ लोगों ने, कुछ पेशेंट्स ने कमेंट किया कि सर एक बार फार्मा का नाम बता दीजिए तो आसानी होती है, कई बार वो दूसरी दवाइयाँ दे देते हैं। तो इन दवाइयों को लीजिए और आराम कीजिए, आराम से, बिना सर्दी के। और जितने प्यार से आप मुझे वीडियो में देखते हैं, वीडियो शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और लोगों तक भेज रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। जय हिंद, जय भारत।